आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकी क्यों आती है? कुछ लोगों को मानना है कि हमें कोई याद कर रहा है। दरअसल ऐसा कुछ नहीं है। हिचकी हमें हमारे पेट में मौजूदा इस डायफ्राम के सिकुड़ने से आती है। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट और रिलीज होकर हमें सांस लेने में मदद करती है। इसके साथ ग्लोटिस मसल भी खुलती और बंद होती है। मतलब कि लंग्स, डायफ्राम, ग्लोटिस मसल तीनों तालमेल से काम करती हैं। अगर हम जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं और कार्बोनेटेड ड्रिंक पी लेते हैं, जिससे डायफ्राम के नीचे स्टोमच फूल जाता है, जिससे डायफ्राम को काम करने के लिए स्पेस नहीं मिलता, जिससे ग्लोटिस मसल और डायफ्राम का तालमेल बिगड़ जाता है और ग्लोटिस मसल सांस लेते वक्त खुलती और बंद होती रहेगी, जिस कारण ऑक्सीजन सही से नहीं मिल पाती, जिससे हिचकी की साउंड आती है।